शैम्पू वाला कारनामा तो हो गया, लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। अगले दिन गोलू ने म्यू को एक बार फिर पकड़ लिया। इस बार उसका नया आइडिया था म्यू को पप्पा बनाना। गोलू ने अपनी गुड़िया की टोपियां, चश्मा और मम्मी की चुनरी निकाल ली। उसने म्यू को टोपी पहनाई, चश्मा लगाया और चुनरी ओढ़ा दी। अब म्यू लग रही थी किसी फिल्म की हीरोइन जैसी। लेकिन जैसे ही उसने शीशे में खुद को देखा, वो जोर से म्याऊं करके कूद पड़ी और सीधा मम्मी के पलंग के नीचे जा छिपी। गोलू उसके पीछे पीछे, हाथ में कैमरा, मम्मी का मोबाइल लिए भागा। म्यू, फोटो तो खिंचवा लो। घर में फिर से हंगामा मच गया। मम्मी दौड़ी आई, देखा तो म्यू झाड़ी बनी बैठी है और गोलू फोटोग्राफर बन गया है। सब हंसते हंसते लोटपोट हो गए। उस दिन से म्यू को हर टोपी देखकर डर लगने लगा। और गोलू, वो अब सोचता है, अगली बार म्यू को स्कूल ड्रेस पहनाऊंगा। सीख, बच्चों की कल्पना की दुनिया में शरारतें कभी खत्म नहीं होती और हर दिन एक नई कहानी बन जाती।